ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಪ್ರಾಯೋಜಕರು ಯುವಂ ಯುಗಂ ಕನ್ನಡ ಮಾಸಿಕ ಪತ್ರಿಕೆ ನಮಸ್ಕಾರ ವೀಕ್ಷಕರೇ ಶ್ರೀಗರಿ ವಾರ್ತೆಗರಿಗೆ ಸ್ವಾಗತ ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಗ್ರಹೇಶ್ವರ ಗಾರಡಿ ಕೇಂದ್ರ ಮೈಸೂರು ಜೋನ್ ಮೈಸೂರಿನ ರೋಟರಿ ಸಭಾಂಗಣದಲ್ಲಿ ಜೈನ್ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಗಮ ಎಂಬ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಕರ್ನಾಟಕದ ಘಟಕ ಹಾಗೂ ಮೈಸೂರು ಜಿಲ್ಲಾ ಘಟಕ ಉದ್ಘಾಟನಾ ಸಮಾರಂಭ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಡೆಯಿತು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಜೈನ್ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಗಮ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳು ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಜಗದೀಪ್ ಜೈನ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ದಕ್ ಸೇರಿದಂತೆ ಮತ್ತಿತರರು ಉಪಸ್ಥಿತರಿದ್ದರು ಸದರ್ ಇವತ್ತು ನಾವಿಲ್ಲಿ ರೋಟರಿ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಪ್ರಾಂಗಣದಲ್ಲಿ ಸೇರೋದು ಏನಕ್ಕೆ ಅಂದರೆ ಜೈನ್ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಗಮ ಅಂತ ಒಂದು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಸಂಸ್ಥೆ ಶುರುವಾಗಿದೆ ಅದರ ಕರ್ನಾಟಕದ ಕಾರ್ಯಕಾರಿಣಿ ಏನಿದೆ ಕರ್ನಾಟಕ ಘಟಕವನ್ನು ಇವತ್ತು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ಕರ್ನಾಟಕ ಘಟಕ ಮತ್ತು ಮೈಸೂರು ಘಟಕ ನಮ್ಮ ವಿಮಲ್ ಜಿ ಪಿತ್ಲಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಕರ್ನಾಟಕ ಘಟಕ ಅಧ್ಯಕ್ಷೆಗೆ ಇವತ್ತು ನಮಗೆ ಶಪಥ ಗ್ರಹಣ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಅವರೆಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲರೂ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆಲ್ಲ ಹೇಳೋದೇನೆಂದರೆ ನಮ್ಮ ಜೈನ್ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಏನು ಟ್ಯಾಲೆಂಟ್ ಇದೆ ಏನು ಒಳ್ಳೊಳ್ಳೆ ಪ್ರತಿಭೆಗಳಿದೆ ಆ ಪ್ರತಿಭೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಮೇಲೆ ತರಲು ಆ ಪ್ರತಿಭೆಗಳನ್ನು ನಾವು ಒಂದು ಸ್ಟೇಜ್ ಕೊಡಲು ಅವರು ಸಿಂಗರ್ ಇರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಸ್ಪೀಕರ್ ಇರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಸಾಹಿತಿಗಳಿರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಉಪನ್ಯಾಸಕರು ಇರ್ಬೋದು ಅವರೆಲ್ಲ ಇವತ್ತು ಸೇರಿ ಒಂದು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಸಂಸ್ಥೆ ಶುರು ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಇದು ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಈಗ ನಾನು ಶುರು ಮಾಡಿದೆ ಎಂದು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೀನಿ ಪ್ರಕಾಶ್ ಜಕ್ ಮೈಸೂರು ಮೈಸೂರು ಸಮಾಜದ ಎಲ್ಲ ಜೈನ್ ಸಂಸ್ಥೆಗಳು ಇವತ್ತು ಭಾಗಿಯಾಗ್ತಾ ಇದಾರೆ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ माटी के कर्नाटक का आज शपथ विधि समारोह और इतनी संख्या में हमारे सभी साधार्मी मजदुनिया बजारे हैं देखकर कर बहुत आनंद आ रहा है और यकीन माने आप कहीं भी यहाँ से स्थान छोड़ के ना जाए जिन साहित्य संगम के जितने लोग यहाँ बैठे हैं जब तक आप चाहोगे उतनी देर तक अच्छी से अच्छी रचनाएं चाहे धार्मिक हो संगार हो आशा हो आपको बरोबर हम प्रस्तुत करते रहेंगे जिन साहित्य संगम निर्माण की आवश्यकता क्यों पड़ी सबसे बड़ा सवाल पैदा हुआ कि हमारे समाज के अंदर हमारी माताएं है आप सब व्यस्त है अपने अपने काम में और सबके मन के अंदर कुछ न कुछ विचार निश्चित रूप से पैदा होते हैं या तो उन्हें कागज पर उकेर के लिख देते हैं कोई विधा के कारण नहीं बोल पाता कोई लिख लिया तो किसको सुनाए वो मजबूरी हो जाती है और कई अपने में से अच्छे अच्छे लोग जो शास्त्र तो पढ़ते हैं और शास्त्र पढ़ने के बाद जो तो उसका सार आता है वो आम आदमी तक तो कैसे पहुंचे इन सब चीजों का बहुत दिनों तक तो मंथन होता रहा और अंत में फिर वो समय आ गया हम लोगों ने कोशिश करी और मकर संक्रांति के दिन इसी वर्ष चौदह जनवरी को रतलाम में पंद्रह बीस हम लोगों ने मिलकर एक अंतरराष्ट्रीय जैन साहित्य संगम की स्थापना करने का निर्णय लिया और वहीं से बच्चों तो की शुरुआत थी है ना तो मैं जब इनकी बारात में गया तो वहां क्या हुआ ये कितने भावुक व्यक्ति हैं इसका मैं प्रत्यक्ष एक उदाहरण देता हूँ कि जब भाई साहब अशोक जी की शादी हुई और बारात विदा हो रही थी लड़की यानी कि भाभी जी काफी रो रही थी ये बड़े कानूनी स्थिति में आ गए और द्रवित होते हुए अपनी सासू जी से बोले कि माँ जी आप चिंता मत कीजिए ये जैसी बहन बेटी है आपकी वैसी मेरी बेटी संस्था द्वारा, द्वारा मुझे जो भी साहित्यिक कार्य प्रदान किए जाएंगे संभव तन मन दन। दन। और समर्पण के, के साथ करने को संकल्प रहूंगा जैन साहित्य संगम के साहित्यिक अवदानों की संपूर्ति मेरा लक्ष्य रहेगा मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करूंगा जिससे जिस संस्था की, की गरिमा और मर्यादा दुमिल हो, हो। संस्था हित मेरे लिए सर्वोपरि रहेगा बहुत बहुत धन्यवाद सभी शुभकामनाएं कटिबद्ध होकर पूर्ण निष्ठा एवं लगन के साथ पूर्ण निष्ठा एवं लगन के साथ कार्य करूंगा कार्य करूँगा मैं संस्था के उद्देश्यों के प्रचार प्रसार के लिए मैं संस्था के उद्देश्यों के प्रचार प्रसार के लिए यथा संभव प्रयास एवं करूंगा संभव प्रयास से और पहल करूँगा जैन कवि साहित्यकारों के लिए जैन कवि साहित्यकारों के लिए संस्था द्वारा मुझे जो भी साहित्यिक कार्य प्रदान किए जाएंगे संस्था द्वारा मुझे जो भी साहित्यिक कार्य प्रदान किए जाएंगे उन्हें यथा संभव मैं यथा संभव तन मन धन और समर्पण के साथ तन मन धन और समर्पण के साथ करने को संकल्प रहूंगा करने को संकल्पित रहूंगा जैन साहित्य संगम के जैन साहित्य संगम के साहित्यिक अवदानों की संपूर्ति साहित्यिक अवदानों की संपूर्ति मेरा लक्ष्य रहेगा मेरा लक्ष्य रहेगा मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करूंगा मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करूंगा जिससे संस्था की गरिमा और मर्यादा धूमिल हो जिससे संस्था की गरिमा और मर्यादा धूमिल हो संस्था हित मेरे लिए सर्वोपरि रहेगा संस्था हित मेरे लिए सर्वोपरि रहेगा जय जी बहुत बहुत बधाई शुभकामनाएं आपको आप लेते हुए विश्वास दिलाता हूँ की विश्वास दिलाता हूँ कि जैन साहित्य संगम के जैन साहित्य संगम के उत्थान, उत्थान उन्नयन एवं एवं उत्कर्ष के लिए उत्कर्ष के लिए पूर्ण निष्ठा एवं लगन के साथ पूर्ण निष्ठा एवं लगन के साथ कार्य करूँगा कार्य करूंगा, करूंगा मैं संस्था के उद्देश्यों के मैं संस्था के उद्देश्यों के प्रचार प्रसार के लिए प्रचार प्रसार के लिए यथा संभव यथा संभव प्रयास करूंगा प्रयास करूँगा जैन कवि साहित्यकारों के जैन कवि साहित्यकारों के लिए संस्था द्वारा संस्था द्वारा मुझे जो भी साहित्य कार्य मुझे जो भी साहित्य कार्य प्रदान किए जाएंगे प्रदान किए जाएंगे उन्हें यथा यथा संभव संभव उन्हें तन तन मन दन, तन मन धन धन और समर्पण के साथ और समर्पण के साथ करने को करने को कृत संकल्पित रहूंगा कृत संकल्पित रहूंगा जैन साहित्य संगम के जैन साहित्य साहित्यिक अवधानों की साहित्य अवधानों की संपूर्ति मेरा लक्ष्य रहेगा संपूर्ति मेरा लक्ष्य रहेगा मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करूंगा मैं ऐसा कोई कार्य नहीं करूँगा जिससे संस्था की गरिमा जिससे संस्था की गरिमा और मर्यादा संस्था हित मेरे लिए सर्वोपरि रहेगा संस्था हित मेरे लिए सर्वोपरि रहेगा मतलब श्री गरी नि नमस्कार श्री गरी ನಿಮ್ಮ ಮನದಾಳದ ಗರಿ ಶ್ರೀಗರಿ ನಿಮ್ಮ ಭಾವನೆಗಳ ಗರಿ ಶ್ರೀಗರಿ ನಾಡಿನ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಗರಿ ಶ್ರೀ ಗರಿ ಶ್ರೀಗರಿ ಧನುಧನಗಳ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಗರಿ ವಿಶ್ವದ ದೇಶದ ನಾಡಿನ ಗರೆಯು ಶ್ರೀಗರಿ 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 ನಿಮ್ಮ ಮನದಾಳದ ಗರಿ